हेलो दोस्तों, आज के वीडियो में हम जानेंगे ट्रायंगल ऑफ ऑस्कल्टेशन का फंक्शन के बारे में। लास्ट के शॉर्ट वीडियो में हमने जाना था कि ये ट्रायंगल ऑफ ऑस्कल्टेशन बनता किस किस मसल से है, किसके बॉर्डर से बनता है, और आज हम जानेंगे कि इसका फंक्शन क्या है। तो मेडिकल में ट्रायंगल ऑफ ऑस्कल्टेशन का बहुत फंक्शन है। यहाँ में हम पल्मोनरी एंड थोरेसिक प्रोसीजर्स के लिए ऑस्कल्टेट करते हैं स्टेथोस्कोप के द्वारा, क्योंकि ऑस्कल्टेट मतलब सुनना। ओके। और ये यहाँ इसलिए किया जाता है क्योंकि जैसा कि आप देख सकते हैं बाकी सब एरिया में मसल्स बहुत हैं। ओके। पर इस एरिया में नो मसल्स बहुत पतले हैं, थिन है, मोटे मोटे मसल्स है ही नहीं। ओके। जिसके कारण हम लंग्स का आवाज़ हो गया है ना, और भी ऑर्गन जो हमारे थोरेक्स में प्रेजेंट रहते हैं जैसे कि हार्ट, हाँ, यहाँ तक कि स्टमक का भी आवाज़ हम इस ट्रायंगल ऑफ ऑस्कल्टेशन से सुन सकते हैं। ओके। तो ये हमारे लेफ़्ट एंड राइट पोजीशन दोनों में प्रेजेंट रहता है। ओके। हमारा जो स्टमक होता है वो होता है लेफ़्ट पोजीशन में। ओके। सो हम इसका यूटिलाइज करते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल, जब हम बात करें हमारे लेफ़्ट पोर्शन की, तो हमारे लेफ़्ट पोर्शन में स्टमक प्रेजेंट रहता है। ओके। जैसे ये है हमारा स्टमक। ओके। ये है हमारा स्टमक, और ये है खाने की नली। ओके। ये है खाने की नली और ये है स्टमक। ओके। खाने की नली को हम बोलते हैं इसोफेगस। ये जाके ख़त्म होता है स्टमक का कार्डियक पोर्शन में। तो डॉक्टर्स इस ट्रायंगल ऑफ ऑस्कल्टेशन का यूटिलाइज इसका साउंड सुनने के लिए भी करते हैं। और और जब पहले एक्सरे नहीं था। ओके। पहले जब एक्सरे नहीं था तब हमें अगर पता करना था कि इस खाने के नली में अगर कुछ ट्यूमर है, तो हम पेशेंट को बोलते थे कि कुछ पीजिए। ओके। इसके बाद डॉक्टर्स यहाँ कान लगा के सुनते थे कि अगर अगर कुछ ट्यूमर होगा तो कुछ डेविएशन होगा नॉर्मल साउंड से। तो इस ट्रायंगल ऑफ ऑस्कल्टेशन का एक ये भी यूटिलाइजेशन था पहले। ओके। और जैसे लास्ट वीडियो में मैंने पहले नहीं कहा था कि ये कौन से रिब के नीचे प्रेजेंट रहता है। ओके। तो ये मेनली 6th या 7th इंटरकोस्टल स्पेस में प्रेजेंट रहता है। ओके। 6th इंटरकोस्टल या 7th इंटरकोस्टल स्पेस में। 7 इंटरकोस्टल मतलब 7 to 8 रिब। ओके। 8th रिब है, उसके ऊपर होगा 7th रिब। ओके। तो इस रिब के बीच में ये प्रेजेंट रहता है। तो इंटरकोस्टल स्पेस का जो ट्रायंगल ऑफ ऑस्कल्टेशन का है, ये सब एक बहुत बड़ा यूज़ था। और एक और यूज़ है नर्व ब्लॉक में। जब कोई अगर रीढ़ की हड्डी टूट जाती है तो यह पेन देता है, कुछ नर्व को दबाता है, तो हम इस ट्रायंगल ऑफ ऑस्कल्टेशन का यूटिलाइज करते थे नर्व ब्लॉक के लिए। यानी कि वो नर्व को ब्लॉक कर देते थे, जिसके कारण वो पेन और जगह पे नहीं जा पाए, वो उधर ही ख़त्म हो जाएगा। तो ट्रायंगल ऑफ ऑस्कल्टेशन का एक ये भी इम्पॉर्टेंट फंक्शन था हमारे बॉडी ऑर्गन में। तो ये था वीडियो ट्रायंगल ऑफ ऑस्कल्टेशन के ऊपर। आई होप आपको अच्छा लगा हो। थैंक यू। Please subscribe and do comment and like.